दर्शक बंधु मु सत्य आपको स्वागत करुच्ची मोर यूट्यूब चैनल को। तो दर्शक बंधु आमर कटकर खपुरिया पाखे बीबीआर एंड बीएम फार्म को मु पुणी थे आसी आपण मानू समस्त गाईर तथ्य सांगे कि घास लगी गाई मानू केमती खाया दिखाई केते टाइम खाया दिखाई केते परिमाण में खाया दिखाई एवं सर्वाधिक कौ गाई केते लिटर क्षीर दूसरी समस्त तथ्य ये वीडियो माध्यम दबा। एबे आमे फास्ट सेक्शन जीवा मिल्किंग सेक्शन। ये सब मिल्किंग वाला गाई अच्छे आम टिके गाई मानू डिस्टर्ब न करिकी तो देखा। तो जमती सामने आप देखिपे गाई माने एक्चुअली बीबीआर एंड बीएम फार्म रे गोटे बढ़िया दृश्य कि गवर्नमेंट प्रोजेक्ट रे जो गुहाल जो बनाई जो सेड स्ट्रक्चर बनाई वेल मैनेजमेंट बनाई देखो प्रति दुईटा गाई गोटे फैन सिस्टम कराई एवं ता सहित आपण मैंने देखिए जदि ये मान सब होती कि आंकर जो दुई टाइम आंकर फूडर स्कीम जोटा कराए दी टाइम मैनेजमेंट कराए सकाଳେ खाइबा देबे एवं 4टा बेले थोड़े खाइबा देबे दी टाइम खाइबे एवं कंप्लीट रेस्ट नेबे। देखो ए सब खाइबा पीवा करिकी सब शोइचंती आराम से। तो प्रथम गाई देखो टिके वीक लगुचे किंतु ए गाई देखो पूरा हेवी गाई पूरा शोइचंती तांको डिस्टर्ब करवानी कि काहार को उठेबानी एवं जदि आप जो स्लेट देखुए ये आपको जूम कर देखा ये जो लिखाई तो ये जो गाई शोची तार रेकर्ड ए स्लेट रे मेंटेन कराउची कि ये जो गाईटी तार फादर किए एवं मदर किए एवं मदर केते क्षीर देथिला एवं यार जन्म तारीख सब किसी मेंटेन कराबा एवं ताको जो समय एआई कराइथिबो एआई डिटेल्स मध्ये से स्लेट रे लिखा होची। प्रति गाई पे गोटे स्लेट मेंटेन कराउची। देखंतु ये सब होचंती मिल्किंग वाला गाई। तो आपण मानकू गोटे गोटे करी देखौची आराम से। तो ये जो ड्रेनेज सिस्टम कराई आपण माने देखिबे गाई मानेकर कुंड रहिला पूरा देखंतु एते ड्रेनेज वेल है कि गाई मान पूरा नीट एंड क्लीन आउ तांको देरे टिके भी माने मुत लागिबार ही नाही। ये गाईटी ठिया होती तार ऑर्डर आपको देखी। तो गाई मानकर ऑर्डर आपण मानकू क्लीयरली लगुव कि गाई माने पाखापाखि तो 20 लिटर तो निहाती क्षीर दौथे। कौन कौन सब खाया दौरान एवं खाइबार केते केजी दाना ता सहित केते केजी ग्रीन फुडर दौरान ता विषय भी कथा हवा। तो आगामी सार जे अच्छे सहित कथा हवा। एबे मु आपण मानकू बस गोटे पर गोटे आपको बुले देखा। तो यही सेक्शन टी हूँ ड्राए गाईकर एवं मिल्किंग गाईकर मिसई रखिंट किसी रखिंट। तो यही गाईर देखो ऑर्डर क्वालिटी देखो एवं तार जो जो पिठीर तार चौड़ा देखूँ केते सब हेवी गाई सब अच्छा। एक्चुअली गवर्नमेंट भरपूर खाऊँच माने प्रॉपर प्रोपोर्शन रे ही से मानकू फीड दिया होची एवं ग्रीन फुडर जेतिकी केजी दवा कथा ता सहित दाना केते खाइबे केते क्षीर हिसाब रे केते दाना दवा उचित। तो ये सब किसी ठीक से चलिए गाई मैंने वेल मैनेज हो पारे और भल मिल्क प्रोडक्शन करेंगे। यहीटा देखो गोटे हिपटे देखो ये गोटे हिपटे आर तार जो लेंथ देखो ता सहित तार माने तार जो चौड़ा जो पाई सी ये सब हूँ कि सुषम खाद्य खाइबा एवं 7 ରୁ 8 प्रकार घास ता सहित भल पोषकर दाना खाइबे ताहले ही एमती करहब। तो जो चाषी भाई मैंने बड़ आकार फार्म करने चाहूबे गोटे किसी आइडिया लगिपर कि से मैंने कौ भाया गोटे शेड स्ट्रक्चर बनइबे कौ भाया ऊपर फिलिंग करवा कतु आरंभ करके कुंड एवं ड्रेनेज सिस्टम एवं गाई मैंने केमती माने एक्चुअली स्ट्रेस फ्री रही पारे। देखो केते स्ट्रेस फ्री रही। तो ये सब जिनिस कले ही आपण मैंने गोपालन में लाभवान हो पारे। एक्चुअली गवर्नमेंट यहाँ हूँ गोटे उदाहरण जोटा कि आमपाई कि ये एक्चुअली गाई पालन कराए एवं दुग्ध उत्पादन कराए। तो चलतु नेक्स्ट सेक्शन को जीवा बाछुरी मान सेक्शन। तो ये सब होती वर्षक भीतर बाछुरी आउ बाछुरी देखो साइनिंग देखो आउ ये प्रॉपर डिवार्मिंग कराऊँगी मिनरल मिक्सचर ये एक्चुअली बाछुरी मानक कौन कराए माने एक्चुअली सब सब सेक्शन में गोटे गोटे रखिंट से जो दाना दौरान जो जो फूडिंग कराऊँ जो आम जो गवर्नमेंट द्वारा जो आसूँ ताकू ये भेदा होकर रखा 6 ରୁ 7 घंटा भेदा है खाया देला दिखाऊँ और 2 टाइम खाया दिखाऊँ आ प्रॉपर रेस्ट छड़ा हो। देखो ये बाछुरी देखो मत तो लगुच निहाती 5 मास भीतर बाछुरी हो किंतु तार जो बोन स्ट्रक्चर एवं तार साइनिंग रू जना पड़ी कि केमती तार मेंटेन कराई ताकू प्रॉपर मिनरल मिक्सचर कैल्शियम ता सहित ग्रीन फुडर जेतिकी आवश्यक ता सहित केते ग्राम रो मिनरल मिक्सचर सांगे केते केजी दाना से प्रतिदिन से हजम कर पारिबो सब किसी एक्चुअली ये मेंटेन कराउछि खाता रेकर्ड रे रखा जाउछि। सेइतपई ही एते सुंदर दृश्य आम मानकू देखिया को मिलुछि। तो देखंतु गोटे वीडियो माध्यम रे आपण मानकू देखौछि आपण माने जदि भी गोपालन करुँच दिन को 2 टाइम
समय देकी एते सारा गाई को भी आप संभाली पारे सकाळे खाइबा दवा कतरू आरंभ करी गोबर सफा करने कतरू समस्त कार्य सारे मिल्किंग करके बस रेस्ट देदेवे पुणी संध्या बेल सब काम को पुणी दोहरेबे पुणी रेस्ट देदेवे बस 2 टाइम खाई गाई मान स्वास्थ्य देखूँ आमे मैंने जो आम देशी उपाय बार बार गाई मानक जो खाइबा को दियंती छण कुटा कतरू 24 घंटा गाई खाइले जे स्वास्थ्य लगी मोटा सोटा हो सेमती ना ये हूँ गोटे उदाहरण गाई मानक 2 टाइम खाइबा को दिया ता मन हिसाब से खाइब और ता पाखे गोटे पानी कुंड कराई ता मन हिसाब से पीब तो आई द्वारा ही गाई मैंने जिते एक्चुअली निजक सुरक्षित मन करेंगे और जिते स्ट्रेस फ्री रे निरापद मन करेंगे सेते से हेल्थ भल आसवा संगे संगे मिल्क प्रोडक्शन भल आसो तो देखो ये गोटे बुलटे ये बुल एम सब एफएसपी को ही सिलेक्ट होगी जी ये अनुसार सब जो जेनेटिक टेस्ट पर ये गोटे फीमेल कापटे देखो ये गोटे हिपरटे एक्चुअली हिपरटा 2 वर्ष भितर हम बोधे 2 वर्ष भितर हिपर किंतु हाइट समस्ते ये बहुत कहीं ये क्षीर सफिसीयंट पिया होता संगे कैल्शियम मिनरल मिक्सचर दाना सबकि गोटे निर्धारित प्रपोर्शन ही दौरान तो ये हूँ एक बार छोट माने कहला भाया मसे 2 मास भितर ही बाछुरी भितर को जीवानी डिस्टर्ब करवानी पाखे गोटे जगह पानी रखाई गोटे और खावाई रखाई मन हेल्ले खाइबे पाकुड़ी मार्च बाछुरी जना पड़ी किसी दाना खाऊँ ये छोटिया सेक्शनटे तो ये हूँ सेड स्ट्रक्चर पूरा लुहा एंगल कराई देखिपे सेड स्ट्रक्चर देखो आम मैंने जोरा कि आम पाखे आम जो मैट सिस्टम करती कहते कि एचएफ गाई हाई मिल्किंग गाई मैट ना हेनी सेमती ये मत देखा मिलानी 100-150 गाई रखिंट गोटे जगार भी मत मैट देखा मिलानी से गाई मान पाखे टिके भी मूत रोनी माने एत गड़ाणिया पूरा बढ़िया से कर मूत टिके भी रोनी गाई मान देहरे टिके भी मुझे देहरे देखिपारे कि बाछुरी देहरे हो गाई देहरे टिके भी गोबर लगे देखिपारे कहीं मैंने प्रतिदिन शीत हो वर्षा हो खरा हो 2 टाइम गाधाती से मैंने 2 टाइम जहाँ बेले गाधे दिखती एवं मिल्किंग करने पूर्व गाधेबे गोबर सफा हम खाइबा को दिया तापर ही मिल्किंग हो ये सब जिनिस गोटे माने निर्धारित समय व्यवधान रे एवं समस्त काम बंटाई देखो ये सब गाई शोचती देहरे गोबर शोचती सत कि जो बॉडी साइनिंग जो गोबर देहरे लगुनि तो यहाँ गोटे आमको शिखबार अच्छे केते मात्रा आमको प्रोटीन देवा पड़ो केते मात्रा फैट देवा पड़ो जहाँफल कि गाईर देहरे लगे क्षीर उत्पादन भल रही देखो सब गाई ठीक समय एआई हो ठीक समय क्षीर दौरान हाँ सबुपाई तो अर्थ दरकार बिना अर्थ ये सब जिनस ये दृश्य आम मान पाखे देखा असंभव हो पड़ो तथापि आम आर 60% जदि भी आम घर एरिया पाखे करें तो बहुत बहुत स्वागत योग्य हम तो दर्शक बंधु ये थिला हमरो जो सीबीएचएफ सेक्शनटा थिला आपर आम विंझारपुर सेक्शन को जीवा ये जो सेक्शनटा अच्छी ये गाई मानक बुलाबुली करेंगे खरा खावाई खरारे टे शुआ बसा करने ये छड़ा होता किंतु वर्तमान तो जेहेतु घासर अभाव बोधे से मैंने ये भी घास लगे देते ना आगु ये जो ये जगटा कराई गाई मानक सकाଳେ मिल्किंग फिल्किंग कर फिटे देले गाई मैंने टे बुलाबुली कले खरारे शोले तापर 10टा 12टा बेलू पुणी भितर को रहिले तो सेमती तो तार सुविधा तो कर पारना से ये जगटा को घास ही लगे देते स्मार्ट नापियर घास देखला बेलू लगुच कि प्रकृत में सियोर ना कि घास लगी एक्चुअली तो यहाँ नुआ ऑफिस रूम कराई ये सब घास सब रखाई ये सब सुपर निपियर घास पाखापाखि 6 फुट 7 फुट हाइट्र घास सब कटिंग है 2 टाइम ये घास कैसे टाइम दि जाए 2 टाइम गाई 2 टाइम दि जाए 2 टाइम ना तो ये सब देखो घास ये सब घास काटा कि 2 टाइम दि जाए एपटे सब ट्रेनिंग चलती एलआई जो मैंने सब न्यूली पोस्टिंग होती तो ठीक अच्छे।